और ये जो है डॉक्टर साहब खागा में जो है इनका हॉस्पिटल है, हेल्थ केयर के नाम से। तो सर आज आप बताएंगे मुझे क्या समस्या है आपको जो है? मुझे समस्या ये होती है कि जब मैं सो जाता हूँ कम से कम रात में जो है जैसे 2-3 घंटा लगातार एक तरफ ही लेटा रहूँ और उसके बाद उठने के बाद ये शोल्डर पे पूरा मेरा जो है जाम हो जाता है। जाम हो जाता फिर है। उसके बाद धीरे-धीरे करके उठाता हूँ, फिर उसके बाद फिर दिक्कतें नहीं होती हैं। बस ओके। यही है कि जब लेटता हूँ तब यही दिक्कत होती है मुझे। कमर में कोई जकड़नपन? कमर में तो फिलहाल कोई जकड़न नहीं है अभी। अच्छा अच्छा। बस यही शोल्डर में ही शोल्डर, दिक्कत दोनों होती है बस। शोल्डर्स में जो जकड़न हाँ, बस रहती है। बस हाँ। और पेन थोड़ा थोड़ा रहता है इसमें जो है? हाँ, इस साइड में पेन तो अभी है। जब जकड़ जाता है तभी दर्द तभी ज़्यादा रहता होता है, ठीक है। कब से हो रहा है लगभग? है। अरे ये तो बहुत दिनों से है। बहुत दिनों से। हुँ, ठीक है, एक बार आप लेटो, मैं कैसे? हाँ उल्टा लेट जाऊँ। हैंड पीछे कर लीजिए, गर्दन से, बॉडी एकदम रिलैक्स। कोई दिक्कत तो नहीं हो रही है? नहीं। एकदम रिलैक्स होने दीजिए बॉडी को, लूज लूज लूज। सही, एकदम ढीली छोड़ दो, ढीला। हाँ रिलैक्स। कोई दिक्कत तो नहीं हो रही? नहीं कोई ठीक है, करवट ले लो मेरी तरफ। इस पैर को मोड़ लो, ये दोनों हाथ को ऐसे ग्रिप बना लो। हाँ, लेग ऐसे छोड़ो। होता क्या है, हमारा पोस्चर जब ख़राब हो जाता है तो हमारा अलाइनमेंट जो होता है स्पाइन का वो डिस्टर्ब हो जाता है, जिसकी वजह से बॉडी में जो है जकड़न पैदा हो जाती है। ये हमारा गलत तरीके से कोई भी सामान उठाना, वो भी हमारे लिए बहुत नुकसानदायक होता है। हाँ, बॉडी एकदम रिलैक्स छोड़ दो, एक लंबी सांस खींचो। हाँ छोड़ दो, बॉडी ढीली। हाँ, एक लंबी सांस खींचो, ढीला, छोड़ दो। ढीला छोड़ दो अपने को। कोई दिक्कत? नहीं। इस तरह। इस हाथ को यहाँ रखो, नीचे छोड़ दो। 1 2।
ग्रिप कर लो उसे। अच्छा, कुछ हल्का अभी कैसा महसूस हो रहा है अभी, अभी मतलब तो थोड़ा बॉडी बेटर कैसी लग लग रहा रही है पहले से। है? पहले से हाँ, हल्का लग अभी रहा है? हल्का महसूस हो रहा है। हल्का महसूस हो रहा है। हाँ, कुछ एक्सरसाइजेज मैं बता दूंगा आपको घर के लिए, ठीक जी है ना? बिल्कुल। घर पे कौन कौन सी एक्सरसाइजेज करनी है, आप उसे जी, कंटिन्यू 1 वीक कर लीजिएगा, तो जो भी शोल्डर में जकड़न आ रहा है, ठीक है ना, जी, वो सारा का सारा खुल जाएगा, ठीक है।